हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी Oppo A6x 5G में आप रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देर के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक कर देना है और इसके बाद नीचे की ओर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको रिंगटोन की ऑप्शन मिलेगी। तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्लासिक पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको बहुत सारी रिंगटोन्स मिल जाएंगी। तो आपको जो भी रिंगटोन सेट करनी है आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है, तो वही रिंगटोन सेट हो जाएंगी। और अगर आपको अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज से कोई सॉन्ग्स या म्यूज़िक जो भी आपने डाउनलोड कर रखा है वहाँ से रिंगटोन सेट करनी है, तो आपको यहाँ से एक बार बैक आना है और यहाँ पर सबसे नीचे ऑन दिस डिवाइस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको सभी सॉन्ग और म्यूज़िक जो भी आपने डाउनलोड कर रखे होंगे यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो आपको जो भी सेट करना है आपको उस पर क्लिक कर देना है, तो वही रिंगटोन सेट हो जाएंगी। बाय बाय फ्रेंड्स।